तो दोस्तों सैमसंग ने सरप्राइजिंगली गैलेक्सी A12 स्मार्टफोन की लॉन्च डेट अनाउंस कर दिया। आज इंडिया में लॉन्च होने जा रहा है दोस्तों। यूनिट अपने पास है, अनबॉक्स करेंगे फोन और देखेंगे कि आखिर फोन कैसा मिल रहा है। तो लास्ट तक वीडियो को देखते रहिए। मैं हूं आपका दोस्त अशफाक और आप देख रहे हैं ऑक्साइड टेक। तो बॉक्स आप सबके सामने है। बॉक्स को आप देख सकते हैं। यूजुअली जैसे कि सैमसंग के एंट्री लेवल और बजट फोन्स के बॉक्स होते हैं, सेम बिल्कुल वैसा ही है। A12 की ब्रांडिंग के साथ में कुछ आपको स्टिकर वगैरह मिल जाते हैं, जिसपे कि आपको मिल जाता है सीरियल नंबर और कुछ ज़रूरी कोड वगैरह। सील को करते हैं यहाँ से ब्रेक और फ़ोन को निकाल के बाहर देखते हैं आखिर इसका फर्स्ट लुक कैसा है। सील ब्रेक हो गई है। फोन को स्लाइड करते हैं बाहर, निकालते हैं। सबसे पहले ऊपर एक और बॉक्स दिया हुआ है, इसको निकाल के देख लेते हैं आखिर इसमें आपको क्या मिलेगा। यहाँ पर बॉक्स के अंदर आपको फर्स्ट कंपार्टमेंट में मिल जाते हैं कुछ पेपर डॉक्यूमेंट, जिनको कि आप अपने मन मुताबिक बाद में पढ़ सकते हैं। यहाँ पर आपको बॉक्स के अंदर मिल जाता है रखा हुआ सैमसंग गैलेक्सी A12 स्मार्टफोन। उसके अलावा सबसे नीचे आते हैं कंपार्टमेंट में तो बीच बीच में आपको मिल जाता है सिम इजेक्टिंग टूल। उसके अलावा इस फ़ोन के अंदर कमाल की बात यह है कि 3.5 mm जैक वाला आपको हेडफोन भी मिल जाता है, जो कि नॉर्मली जो एंट्री लेवल फ़ोन है सैमसंग के उसमें मिलने वाले हेडफोन की तरह ही है। इसके अलावा यहाँ पर आपको USB-C टाइप केबल भी मिल जाता है चार्जिंग के लिए। साथ में आपको मिल जाता है चार्जर और देखते हैं कि ये आखिर कितने वॉट का है। यहाँ पर आपको 10 वॉट का चार्जर सैमसंग की तरफ से डब्बे के अंदर दिया गया है। अब बॉक्स को हटाते हैं साइड से और आपके सामने है सैमसंग गैलेक्सी A12 स्मार्टफोन। यहाँ से इसकी रैपिंग को भी रिमूव कर लेते हैं ताकि ज़्यादा इंतज़ार आपको ना करना पड़े। फोन को कर लेते हैं स्टार्ट। यहाँ पर करते हैं जब तक फोन को बूट। आपको फोन के बारे में और भी बहुत कुछ बता देते हैं। हाथ में लेने पर दोस्तों फोन भी काफी लाइट वेटेड है और कंपनी के मुताबिक 205 ग्राम इसका वजन है। बॉडी आपको मिल रही है पॉलीकार्बोनेट और फोन के साइड में ही आपको मिल रहा है फिंगरप्रिंट सेंसर, जो कि पावर ऑन ऑफ की में ही आपको मिलेगा। वॉल्यूम रॉकर आपको एक साइड में मिल जाता है। टॉप पर आपको मिल जाता है आपका सेकेंडरी माइक। उसके अलावा दूसरी साइड में आपको मिलता है आपका सिम ट्रे। और नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पर आपको 3.5 mm ऑडियो जैक, प्राइमरी आपका माइक, USB-C टाइप चार्जिंग पोर्ट और आपको मिल जाता है मेन स्पीकर ग्रिल। तो फोन हमने स्टार्ट कर लिया है और डिस्प्ले आपके सामने है। काफी वाइब्रेंट और दोस्तों काफी स्मूथ क्लियर डिस्प्ले आपको यहाँ पर दिख रही है। वैसे तो डिस्प्ले आपको मिल रही है यहाँ पर HD+। कंपनी अगर यहाँ पर HD+ से थोड़ा और इंप्रूव करती डिस्प्ले को तो ज्यादा बेहतर हो सकता था, लेकिन आपको इस डिस्प्ले पर भी दोस्तों काफी क्लियरिटी दिखाई देगी, चाहे वो ब्राइटनेस की बात हो या फिर हो कलर की। यहाँ पर आपको डिस्प्ले के बारे में बता देते हैं। 6.5 इंच की मिल रही है। इसमें आपको IPS LCD डिस्प्ले, जो कि 720 बाई 1600 पिक्सल रेजोल्यूशन के साथ में आ रही है। नीचे की तरफ आपको बेजल मिलता है थिक, जैसे कि नॉर्मली हमें जितने भी एंट्री लेवल फोन है उसमें मिलता है। साइड में हमें मिल जाते हैं थिन बेजल और टॉप पर आपको मिल जाता है वाटर ड्रॉप नोच सेल्फी कैमरे के साथ में। डिस्प्ले के बाद जान लेते हैं फोन के कुछ सॉफ्टवेयर से रिलेटेड फीचर्स के बारे में, जैसे कि रैम आपको मिल रही है इसमें 4 GB की, जो कि आपको 1.2 GB रैम ऑलरेडी इंस्टॉल सॉफ्टवेयर वगैरह के साथ में मिलेगी। 64 GB का इंटरनल स्टोरेज है इस फोन के अंदर। वैसे आपको 128 GB का इंटरनल स्टोरेज वेरिएंट भी मिल जाएगा, जो कि आपको 15.6 GB ऑलरेडी इंस्टॉल्ड मिलेगा, यानी कि बचा हुआ आपको मिलेगा इसमें स्पेस। ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में बताएं आपको तो यहाँ पर कंपनी दे रही है Android 10 बॉक्स के अंदर। Android 11 का आपको जल्दी ही मिल जाएगा अपडेट। प्रोसेसर मिल रहा है कंपनी के मुताबिक ऑक्टा कोर, जो कि आपको 1.8 GHz से लेकर 2.3 GHz तक की क्लॉक फ्रीक्वेंसी स्पीड आपको देगा। फिलहाल अभी कंपनी ने जो प्रोसेसर है उसको रिवील नहीं किया है कि कौन सा प्रोसेसर कंपनी आपको दे रही है। अगर कनेक्टिविटी की बात करें तो फोन के अंदर आपको मिल जाता है वाईफाई, ब्लूटूथ, उसके अलावा NFC वगैरह भी आपको फोन के अंदर ही मिलता है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको फोन का फिंगरप्रिंट स्कैनर दिखा देते हैं कि ये कैसा रिस्पॉन्स आपको देता है, और साइड में मिल रहा है। इसलिए दोस्तों एक और कमाल की बात है कि सिंगल हैंड से आप इस फोन को आसानी से यूज कर सकते हैं। फिलहाल हमने जो भी फिंगर यूज किया है उसको चेक करते हैं इस फोन को अनलॉक करने के लिए। काफ़ी क्विक रिस्पांस है दोस्तों, काफ़ी बेहतर रिस्पांस आपको इस फ़ोन में फिंगरप्रिंट स्कैनर में मिल रहा है। इसके बाद हम चेक कर लेते हैं फेस आईडी लॉक को कि आखिर फ़ोन का फेस आईडी लॉक किस तरह का काम कर रहा है।
फेस आईडी लॉक भी दोस्तों काफ़ी बेहतर काम कर रहा है, इसका बहुत क्विक रिस्पॉन्स है, यानी कि सिक्योरिटी के लिए दोस्तों और प्राइवेसी के लिहाज से फ़ोन के अंदर काफ़ी बेहतर फीचर दिए गए हैं। पीछे आते हैं फटाफट से, यहाँ पर आपको स्क्वायर मॉड्यूल मिल रहा है कैमरे का, जो कि क्वाड कैमरा है। यहाँ पर आपको मेन सेंसर जो है वाइड एंगल वो मिलेगा दोस्तों 48 मेगापिक्सल का, जिसका एपर्चर है 2.0। इसके अलावा 5 मेगापिक्सल का साथ में अल्ट्रा वाइड एंगल भी है, जो कि 123 डिग्री वाइड एंगल पे भी फोटोग्राफी वीडियोग्राफी में आपकी मदद करेगा, और इसका 2.2 एपर्चर आपको मिलेगा। साथ में आपको मैक्रो और डेप्थ सेंसर भी मिल रहा है 2-2 मेगापिक्सल का, जिनके अगर फोकल लेंथ की बात करें तो 2.0 फोकल लेंथ एपर्चर आपको मिलेगा। एलईडी फ्लैश लाइट नीचे की तरफ ही दी गई है, और दोस्तों कैमरे में आपको एक बम्प मिलेगा, यानी कि बॉडी के मुकाबले में फोन का कैमरा, जैसे कि नॉर्मल हमें अभी जितने भी लगभग फोन लॉन्च हो रहे हैं वो सारे बम्प कैमरे के साथ में आ रहे हैं, तो बिल्कुल इसकी भी डिजाइन कैमरे की कुछ इसी तरह के हैं। आपको फोन के रियर कैमरे के फीचर्स के बारे में बता देते हैं। यहाँ पर आपको हाईलाइटेड जो दोस्तों फीचर है वो है लाइव फोकस का। किसी भी ऑब्जेक्ट का जब आप फोटो लेना चाहते हैं तो सबसे पहले लाइव आप उसके बैकग्राउंड को ब्लर कर सकते हैं, डेंसिटी अपने मुताबिक आप उसकी एडजस्ट भी कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों कमाल की बात यह है कि आपको मोर ऑप्शन में प्रो, पैनोरामा, मैक्रो और फूड जैसे आपको प्री इंस्टॉल टॉपिक मिल जाते हैं, जिसकी आप फोटो या वीडियोग्राफी कर सकते हैं। अगर वीडियो की बात करें तो यहाँ पर आप डिफरेंट लेंसेज का सिर्फ एक क्लिक के साथ में यूज कर सकते हैं, चाहे आप जूम वीडियोग्राफी कीजिए, किसी ऑब्जेक्ट को जूम करना हो, या फिर आप अल्ट्रा वाइड एंगल के साथ में वीडियोग्राफी कीजिए। इसके अलावा दोस्तों अगर हम फ्रंट कैमरे की बात करें तो यहां पर भी आपको ये लाइव फोकस वगैरह जैसे फीचर्स मिल जाते हैं, जिसमें कि आप बैकग्राउंड वगैरह को ब्लर कर सकते हैं। यहां पर अगर हम कुछ सैंपल्स की बात करें तो चाहे रियर कैमरे की हो या फिर फ्रंट कैमरे की बात हो, यहां पर दोस्तों कलर बैलेंसिंग, लो लाइट फोटोग्राफी वीडियोग्राफी काफी बेहतर है, ब्राइट पिक्चर आ रही है, बहुत ज्यादा ऐसा नहीं है कि अलग से आपको कुछ फोटो में मेकअप वगैरह ऐसा कुछ किया गया जिससे कि कलर वगैरह डिफरेंट आपके हो जाए। बिल्कुल काफी अच्छा कैमरा फोन का काम कर रहा है। लेकिन यहाँ पर दो चीजें दोस्तों नदारद है कैमरे में, ना आपको फ्रंट में मिलेंगी ना बैक में, ऑटो फोकस भी आपको नहीं मिलेगा, और साथ में आपको फोन में नहीं मिल रहा है दोस्तों OIS यानी कि ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन भी यहाँ पर आपको नहीं मिलेगा। इन दो चीजों की दोस्तों कमी यहाँ पर आपको महसूस होगी, और बाकी आप सैंपल्स वगैरह को देखकर दोस्तों कैमरे का अंदाजा बहुत हद तक लगा सकते हैं। साथ में अगर फोन के यूजर इंटरफेस की बात करें तो यहां पर Android 10 बेस्ड आपको मिलता है सैमसंग का One UI कोर, जिसमें कि आपको डार्क और लाइट मोड दोनों ही मिल जाते हैं। जिस तरह से आप सूट करते हैं अपने फोन को यूज करना, उस हिसाब से आप डार्क और लाइट मोड दोनों में यूज कर सकते हैं। आपको फोन इसके बाद दिखा देते हैं आपको इसका सिम ट्रे। आपको यहां पर मिल रहा है डेडिकेटेड सिम ट्रे, जिसमें कि आप 2 नैनो सिम कार्ड और साथ में 1 टेराबाइट तक का माइक्रो SD कार्ड को यूज कर सकते हैं। बाकी दोस्तों टच वगैरह के हम बात करें तो फोन की डिस्प्ले का टच दोस्तों काफी स्मूथ है दोस्तों, बहुत ही सिंपली आप इस फोन को यूज कर सकते हैं। बिल्कुल भी आपको ज्यादा वक्त नहीं लगेगा, जो भी आपको काम करना है बहुत ही स्मूथली दोस्तों फोन परफॉर्म कर रहा है। तो फोन की डिस्प्ले को भी यहां पर चेक कर लेते हैं। एक नेचर से रिलेटेड दोस्तों वीडियो चला रहे हैं यहां पर, जिससे कि आप बेहतर नेचुरल कलर्स को आसानी से समझ सकते हैं दोस्तों। हर एक कलर आपको बारीकी से डिस्प्ले पे मिल जाएगा। किसी भी एंगल से अगर आप देखते हैं डिस्प्ले पर वीडियो को तो परफेक्टली आपको यहाँ पर पूरा का पूरा आनंद मिलने वाला है। साथ में फोन के अंदर कुछ आपको एडवांस्ड फीचर भी मिल जाते हैं, जिनके बारे में आपको बता देते हैं, जैसे कि स्मार्ट पॉपअप व्यू, यानी कि आप अगर नोटिफिकेशन को पॉपअप के तौर पर आप अपने डिस्प्ले पर चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पे इनेबल कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप मोशन गेस्चर को एडजस्ट करना चाहते हैं वो भी यूज कर सकते हैं। 1 हैंडेड मोड है, गेम लॉन्चर भी मिल रहा है, जिसको कि आप अपने मन मुताबिक इनेबल डिसेबल जो भी चाहें वो कर सकते हैं। डायरेक्ट शेयर और रिड्यूस एनिमेशन जैसे फीचर आपको यहाँ पर एडवांस तौर पर मिलते हैं। अगर हम फोन के सिक्योरिटी की बात करें तो यहाँ पर कंपनी ने नॉक्स की सिक्योरिटी दी है, जिससे कि फोन के अंदर मिलने वाले किसी भी तरह के मालवेयर या फिर किसी भी तरह के अटैक, आपके पर्सनल इंफॉर्मेशन वगैरह को कंपनी यहाँ पर सेव रखेगी। और ये दोस्तों यहाँ पर प्राइवेसी को लेकर काफी कमाल काम सैमसंग ने इस फोन के अंदर किया है। अब लास्ट में दोस्तों इस फोन की अगर हम प्राइस की बात करें तो फोन दोस्तों तकरीबन 15,000 की रेंज में आएगा। वैसे एग्जैक्ट हमें प्राइस अभी दोस्तों इसके बारे में नहीं पता है, हो सकता है कंपनी कल लॉन्च करे तो शायद 13,500-14 के हजार के आसपास इस फोन को इंडिया में लॉन्च कर दे। और कौन कौन से कलर वेरिएंट आएंगे ये भी दोस्तों देखने वाली बात होगी। जैसे कुछ अपडेट आएगा दोस्तों फोन लॉन्च होने के बाद आपको बताएंगे नीचे डिस्क्रिप्शन में। फिलहाल दोस्तों वीडियो को करते हैं यहीं पर समाप्त, और भी वीडियो आपके लिए इसी तरह की कमाल लाते रहेंगे। और फिलहाल इस फोन का भी मिलेगा आपको ड्यूरेबिलिटी टेस्ट अपने चैनल पर। तब तक दोस्तों रखिए अपना ख्याल, जुड़े रहिए मेरे चैनल के साथ। हिंदुस्तान जिंदाबाद।